बस। इस वीडियो में अंडे वाला शामी बर्गर तैयार करेंगे और यकीन जानिए कि बर्गर ऐसे तैयार किया जाए तो बच्चे क्या बड़े भी बाजारी बर्गर को भूल जाएंगे क्योंकि की में तमाम अशिया ताज़ा होंगी और कुकिंग ऑयल मे इस्तेमाल करेंगे इन सब अजायतर की अलावा हमारा खुलूस और मोहब्बत भी अपनों के लिए शामिल होता है अजाय तर की भी में शामी कबाब है हम यहाँ सब्ज मसाले वाले शामी कबाब इस्तेमाल करेंगे जिसकी वीडियो पर आई बटन लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है जरूर देखें दो अदद लंबे बन बर्गर है टमाटो केचप मनीस धनिया पुदीना का रायता रायता का लिंक भी आई बटन और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सलाद में चीड़ा बारीक गोल काट रखा है मटर स्लाइस कर लिए हैं, को भी है गाजर चॉप कर ली है मजीद अगर कोई सब्जी शामिल करना चाहे तो कर सकते हैं इस तरह हम जो बच्चे सब्जी खाने से भागते हैं उनकी खुराक में सब्जी की मकदार का इजाफा कर सकते हैं चाट मसाला और अंडे हैं क्योंकि शामिल पहले से तैयार है तो बर्गर बनाना शुरू करते हैं बर्गर को दरमियान से इस तरह सलाइज कर दिया है कि एक किनारा जुड़ा रहे तवे पर थोड़ा सा ऑयल डालकर बर्गर को दोनों साइड से सेक लेंगे इसके बाद तवे तो से हटाकर पहले केचप अप्लाई कर दी है इसके बाद शामी कबाब के लिए बिछा देंगे अब रायता भी शामी कबाब के ऊपर डाल लिया है और साथ ही गाजर मंगोभी खीरे और टमाटर के स्लाइस तरतीब से रख देते हैं मायने की पेस्ट को इस तरह लगाकर चाट मसाला सी रख देंगे आधा अंडा फ्राई करके बर्गर के अंदर बिछा दिया है और आधे अंडे से बर्गर को रैप करेंगे जैसे दिखाई दे रहा है हल्का हल्का सा दबा लेंगे ताकि बर्गर यक जान हो जाए अब इस बर्गर को बटर पेपर से रैप कर देंगे रैप करने से बर्गर पिखरेगा नहीं उठाने और खाने में आसानी रहेगी इसको दरमियान से काट देते हैं ये ले बेहतरीन तरीके ऐसी सजा कर सलाद के साथ सर्व कर दिया है इसको अवतार के मेन्यू में शामिल करें, बच्चों या बड़ों को लंच बॉक्स में दें या मेहमानों को पेश करें आप खुद बताएं क्या बाजार से इतना खूबसूरत और वाला बर्गर मिलता है अल्लाह करीम हमारे खानों में बरकत और जायका फरमाए अगर ये वीडियो अच्छी लगे लाइक करें शेयर करें अच्छा सा कमेंट करें और नए आने वाले इस चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन बसानी आप तक पहुंच सके शुक्रिया